अगर आपके घर में 2 ब्रेड के स्लाइसेस हो तो यहाँ पे मज़ेदार रेसिपी आप यहाँ पे बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक पैन में यहाँ पे पानी डाल लिया और यहाँ पे 2 ब्रेड डाल के अच्छे से यहाँ पे चला लिया। जब तक ये घुल जाता है उसमें थोड़ा सा प्याज डाल लेंगे, उसका थोड़ा कैप्सिकम डाल लेंगे, तो टमाटर चॉप के बाद डाल लेंगे, उसके बाद धनिया डाल लेंगे। धनिया डालने के बाद यहाँ पे हम मसाले डाल लेंगे, धनिया डाल लेंगे, हल्दी डाल लेंगे, उसके बाद मिर्ची डाल लेंगे, उसका थोड़ा सा नमक डाल के यहाँ पे हम लोग उसको अच्छे से चला लेंगे। अच्छे से मीडियम फ्लेम पे अच्छे से चलाने के बाद यहाँ पे हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा इसमें बेसन डाल देंगे। यहाँ पे हम लोग बेसन डालने के बाद फिर से अच्छे से चला लेंगे। फिर अच्छे से यहाँ पे हम लोग चलाने के बाद जब तक फिर एकदम गर्मा गर्म ऑयल में इसको अच्छे से बॉल बना के एक एक करके सभी को इसमें डाल देंगे तलने के लिए। अच्छे से डालने के बाद यहाँ पे फिर हल्के हाथों से यहाँ पे चला देंगे ताकि सटे नहीं। अच्छे से चलाने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आप हम लोग का बचा हुआ ब्रेड से मस्त यहाँ पे एक रेसिपी बन के तैयार है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे कहने पे जरूर से बना के खाएं, बहुत अच्छी रेसिपी बनती है।